ये है हीरो का डेस्टिनी 125 एक्सटेक रेट्रो एडिशन। रेट्रो लुक के साथ फुल मॉडर्न फीचर्स, क्रोम मिरर्स, क्रोम मफलर और स्टाइलिश बैजिंग, सब कुछ क्लासी। एलईडी हेडलैम्प और सेमी डिजिटल मीटर भी मिलता है। 124.6 सीसी का फ्यूल इंजेक्टेड इंजन है i3s टेक के साथ। माइलेज अप्रॉक्स 45 to 50 किलोमीटर पर लीटर। राइड स्मूथ है और सिटी के लिए परफेक्ट। कंफर्टेबल सीट, कॉम्बी ब्रेक्स और अंडर सीट स्टोरेज भी काफी ठीक ठाक है। प्राइस 89,000 रुपीज के आसपास। स्टाइलिश भी है, रिलायबल भी। हीरो की सर्विस का भरोसा अलग ही होता है। रेट्रो फील चाहिए विद डेली यूजेबिलिटी? डेस्टिनी 125 रेट्रो एडिशन एक स्ट्रॉन्ग ऑप्शन है। तो फिर इंतजार किस बात का? आज ही बुक करें या विजिट करें गुरु कृपा ऑटो, धनबाद।